बेलगावी के लोगों, क्या आपको पता है कि यहाँ एक टेक्नीशियन है जो एक ही कॉल में आपके घर के लगभग सभी उपकरण जैसे एसी से लेकर वॉशिंग मशीन तक ठीक कर सकते हैं। हम लोग एसी, फ्रिज हुआ, वॉशिंग मशीन, फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन, टॉप लोड सेमी है, डीप फ्रिज है, बॉटल कूलर है, जो एयर कंडीशन के थ्रू आता है जो ठंडा करने वाला, उसको हम लोग सभी करते हैं। पार्ट्स चाहिए तो भी हम लोग पार्ट्स भी एडजस्ट करके देते हैं, वो भी आपको बिठा के देते हैं। हम पूरी बेलगाम में सर्विस देते हैं। बेलगाम डिस्ट्रिक्ट में कहीं भी रहेगा हम लोग जाके सर्विस देते हैं। तो बेलगावी वालों, अगर आपके एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन या ओवन को ठीक करवाना है तो इस वीडियो में दिखाए गए नंबर पर संपर्क करें। जब आपको जरूरत हो तो इस पोस्ट को सेव कर लें, अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें और बेलगावी के और उपयोगी अपडेट्स के लिए सिटी गाइड 1 को फॉलो करें।